आप मोशन मूव करिए बिजनेस सस्पेंड करने का। Sir, I beg to move under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007 that the requirements of Rules 18, 869 and 188 of the said rules in respect of matters other than points of order, question hour, calling attention notices and other business on the orders of the day may be suspended for 20th and 21st October 2024. Now I put the motion to the House. The question is that the motion as moved be adopted. All those in favor of the motion may say aye. Aye. All those against say may say no. No. I think ayes have it. Consequently, the motion is adopted. हम आइटम नंबर 1A पे आएंगे। सेनेटर आजम नज़ीर तार, मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस, टू मूव आइटम नंबर 1A। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जी मैं एक एक पार्टी के एक एक मेंबर को दूंगा बात करने के लिए, तो कीपिंग इन व्यू द ये कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, रात वैसे ही बहुत हो गई है और हम 12 बजने में 5 मिनट पे सेशन को एडजर्न करेंगे और 12:05 पे फिर इंशाल्लाह कन्वीन हो जाएगा। जी जनाब स्पीकर, बहुत शुक्रिया। बैकग्राउंड का आप सबको अंदाज़ा है। जी आजम साहब। जी लॉ मिनिस्टर साहब। जी एक दफ़ा फिर से जी मोशन। सर, मैं जिस तरह अर्ज़ कर रहा था, अगर 2 मिनट आप दें। जनाब स्पीकर, आज बिलाशुबा एक बड़ा तारीख साज दिन है। मोशन मूव करके फिर सर। जी जी ठीक है, हाउस इन ऑर्डर सर हो जाए। सर, कैसे हैं आप सर? जी तशरीफ रखें। बिल्कुल ठीक ठाक सर, आपको देख के बड़ी सर। सर। जी काइंडली हाउस इन ऑर्डर कर दें ज़रा। जी हाउस हो रहा है इन ऑर्डर। जी आप मूव कीजिए पहले आइटम नंबर 1A। Sir, I, Senator Azam Nazir Tarid, Minister for Law and Justice and Parliamentary Affairs, wish to move that the bill further to amend the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the Constitution 26th Amendment Bill 2024, as passed by Senate, be taken into consideration at once. जी इसका सेलियंट फीचर्स बताएंगे आप? सर, जैसा कि इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के इल्म में है कि 2006 में एक तारीख साज मुआहदा हुआ जिसे मिसाक़ जमहूरियत के नाम से याद किया जाता है, जिसमें इस मुल्क की बड़ी सियासी जमातों के कायदीन, बिलखसूस शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एक मिसाक पे दस्तखत किए, जिस पे और भी बहुत सारे सियासी रहनुमाओं के दस्तखत थे, बशमूल तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के। और उस मिसाक जमहूरियत के नकात में से काफ़ी सारे नकात जो हैं उन पे अमल हो गया। 18वीं तरमीम के लिए जब पार्लिमान बैठी, सर जोड़े और उन्होंने कानून में, आइन में जो मुख्तलिफ तब्दीलियाँ की गई थी आमराना अदवार में, ख़ास तौर पे उनको दुरुस्त किया गया। 18वीं तरमीम में ही जजेस अपॉइंटमेंट के तरीक़ेकार के बारे में भी एक बहुत बुनियादी तब्दीली की गई। वज़ीर आज़म और सदर ने अपना ये इख्तियार छोड़ा, क्योंकि 18वीं तरमीम से पहले जो
आला अदलिया, हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट और फेडरल शरीयत कोर्ट के जजेस का तकर्रुर, वज़ीर आज़म की एडवाइस पे और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या मुतलका चीफ़ जस्टिस साहिबान की कंसल्टेशन से सदर मुमलिकत फरमाते थे। उस तरीक़ेकार को तब्दील करके एक कोशिश की गई जिसमें पार्लियामान को एक बुनियादी रोल दिया गया, लेकिन एक फरमाइशी पटिशन दाखिल हुई उन दिनों में सुप्रीम कोर्ट में और 18वीं तरामीम को चैलेंज कर दिया गया। और फिर आप सबके ये नोटिस में है बात कि किस तरह बाजू दबा के मैं कहूँगा 19वीं तरमीम मंजूर करवाई गई इस ऐवान से। आप में से बहुत सारे उसका हिस्सा थे और 19वीं तरमीम के नतीजे में जो असल रूह थी एक ट्रांसपेरेंट निज़ाम आला अदलिया के जजेस की अपॉइंटमेंट का, ताकि वहाँ पे जो नेपोटिज़म है, उकरबा परवरी है, दोस्तियाँ हैं, उनकी बुनियादों पे एलिवेशंस रोक दी जाएं, वो दुरुस्त करने की कोशिश की गई थी। वो रोल अंडरमाइन कर दिया गया और तुरफा तमाशा ये कि जब पार्लिमानी कमेटी फंक्शनल भी हुई तो हमने ये भी देखा कि हमने 8-0 से कुछ नॉमिनेशंस को रिजेक्ट किया। तो अगले ही रोज़ हाई कोर्ट के एक सिंगल बेंच ने पार्लिमान की उस मजबूत तरीन कमेटी को, जिसमें आधे अरकान अपोजिशन के, आधे हुकूमती बेंचों के थे, उसको परे फेंक दिया और हुक्म इम्तियाज़ी जारी कर दिया या ऑर्डर किया कि इनका ओथ होना चाहिए। बात सिर्फ यहीं तक नहीं, उससे आगे भी चलें तो और बहुत सारी ऐसी ख़राबियाँ पैदा हुई जिनकी वजह से हमारा जो पाकिस्तान का रैंकिंग में अदलिया का नंबर है वो बताने के लायक नहीं है। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान भर की बार बॉडीज़, बार एसोसिएशंस, पार्लिमान ने भी इसके बारे में आवाज़ उठाई। उसके साथ साथ जो मसाके जमहूरियत का हमारा एक सबसे बड़ा अधूरा एजेंडा था आइनी अदालत का, उस पे 18वीं तरमीम के बाद इस दफ़ा जब ये असम्बली बनी है तो इस ऐवान में बैठे कायदीन ने कहा कि हम उसको दुरुस्त करना चाहते हैं। ये इशू सबसे पहले शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की सियासी मेरास के जो वारिस हैं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उठाया और उन्होंने कहा कि हमने इस अधूरे एजेंडे को पूरा करना है। और फिर पिछले 6 से 8 हफ्तों में हम सब ने देखा कि किस तरह बुर्दबारी से वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और हमारी तमाम हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जमातों ने सर जोड़ के इस मरहले से हमें निकाला कि मुख्तलिफ अदवार में निगोशिएशंस हुई। सियासतदानों का ये हुसन है कि वो एक दूसरे से इंगेज करते हैं, इंगेजमेंट्स हुई, एक कमेटी बनी। जनाब ने सैयद खुर्शीद शाह साहब जो बिलाशुबा हमारे बुज़ुर्ग हैं इस ऐवान में, उन्हें इसकी सरबराही सौंपी, जिसमें सेनेट और कौमी असम्बली में जितनी सियासी जमातें पार्लिमानी प्रेजेंस वाली हैं उनके पार्लियामेंट्री लीडर्स या उनके नॉमिनीज़ को शामिल किया गया। और मुझे ये ज़िम्मेदारी दी गई कि मैं मुख्तलिफ़ औक़ात में वो जो ड्राफ्ट हैं, मुसवदा है, वो शेयर भी करूं, कुछ नकात भी शेयर करूं। और वो क्योंकि अभी स्केलेटन स्टेज थी, उसमें फिर सारी ये गुफ्तगू आगे चलती गई। YouTube पर Googly न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly न्यूज TV टाइप करें। Googly न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना